दोस्तों, मेरा नाम है अमित शर्मा और आप देख रहे हैं मैड मैकेनिक चैनल। तो आज हम बात करेंगे डीकार्बोनाइज के बारे में कि ये क्या है, गाड़ियों के लिए क्यों ज़रूरी है और इसके फ़ायदे क्या हैं। तो पहले जानते हैं डीकार्बोनाइज क्या है। डीकार्बोनाइज उस प्रोसेस को कहते हैं जो पिस्टन के हेड के ऊपर जमे हुए कार्बन, वाल्व्स पे जमे हुए कार्बन को निकाल कर उसे क्लीन कर देता है, जिससे वाल्व्स प्रॉपरली बंद होते हैं और एक फ्यूल इग्नाइट के समय वो काफ़ी अच्छा पिकअप भी देते हैं। तो अब जान लेते हैं ये ज़रूरी क्यों है। डीकार्बोनाइज प्रोसेस की वजह से इंजन की लाइफ बढ़ जाती है, इंजन परफॉर्म अच्छा करता है, इंजन की माइलेज अच्छी होती है और इंजन मेंटेनेंस भी कम कराता है। और डीकार्बोनाइज करने के 3 तरीके होते हैं। एक सी फोम यूज़ करना। सी फोम में एक केमिकल कंपाउंड यूज़ होता है जो कि कार के इनटेक या बाइक के इनटेक में स्प्रे किया जाता है इंजन स्टार्ट करके, जिससे हेड के अंदर स्टीम बनती है और पिस्टन वाल्व्स बाकी सारी चीज़ें जो इनटेक से लेके एग्जॉस्ट तक होती हैं वो सारी चीज़ें क्लीन हो जाती हैं। इस प्रोसेस में गाड़ी काफ़ी धुआं देती है और तकरीबन इस प्रोसेस को करने के बाद भी 10 से 20 किलोमीटर गाड़ी चलाना पड़ता है कि गाड़ी धुआं ना दे। उसके बाद गाड़ी का पिस्टन हेड वाल्व्स सारे क्लीन हो जाते हैं, जिससे पिकअप अच्छा आता है, वाल्व्स प्रॉपरली बंद होते हैं। अगर डीकार्बोनाइज ना किया जाए तो वाल्व पे कार्बन जमा हो जाने की वजह से वाल्व्स लीक हो सकते हैं, वाल्व बंद नहीं होते हैं इस कारण से, और इसकी वजह से कंप्रेशन नहीं बनता, पिकअप ड्रॉप होता है, माइलेज ड्रॉप कर जाता है। ऐसी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आती हैं गाड़ियों में। दूसरा तरीका है वाटर स्प्रे का, जिसमें इंजन को 2000 से 3000 आरपीएम के बीच में रख के उसमें पानी डाला जाता है बहुत थोड़ी मात्रा में। चाहे तो आप स्प्रेयर का यूज़ कर सकते हैं। स्प्रेयर जैसे कि बार बार लोग यूज़ करते हैं, उसे इस्तेमाल करके थोड़ा थोड़ा पानी उसमें डाला जाता है, जिससे कि अंदर स्टीम बने और वाल्व्स बाकी सारे कार्बन को एग्जॉस्ट के ज़रिए बाहर निकाल दें। और तीसरा तरीका है कि आप मैकेनिक से कराएं, वो हेड खोलेगा, उसमें हाफ इंजन का काम हो जाता है। वो थोड़ा एक्सपेंसिव भी पड़ेगा, वो भी इफ़ेक्टिव है लेकिन वो काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ेगा लोगों के लिए। तो ये 3 तरीके होते हैं करने के। और चौथा तरीका है आप HHO जनरेटर यानी हाइड्रोजन जनरेटर का यूज़ करें। इसकी वजह से अंदर जो स्पार्क है वो काफ़ी हाई टेम्परेचर पर होता है, लेकिन इसके कुछ नुकसान होते हैं बाद में। जब HHO जनरेटर हाइड्रोजन ऑक्सीजन की बजाय बल्कि स्टीम प्रोड्यूस करता है, लेकिन इसके भी फ़ायदे होते हैं। जब स्टीम प्रोड्यूस होता है तो माइलेज नहीं मिलता, पावर ड्रॉप होता है, लेकिन वो इंजन को डीकार्बोनाइज कर देता है, जिससे इंजन की परफॉर्मेंस बाद में बढ़ जाती है HHO जनरेटर बंद करने के बाद। तो ये तरीके हैं इंजन को डीकार्बोनाइज करने के और इंजन लाइफ बढ़ाने के। इससे इंजन की नॉइज़ काफ़ी कम हो जाती है और इंजन काफ़ी स्मूथ रन करता है। इंजन फिजूल के मेंटेनेंस नहीं खोजता। डीकार्बोनाइज का बस यही प्रोसेस है। और आज की वीडियो यही ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी।